Going to read a story, Everything is Possible, and this story is about Anjali and her friend Pinky, who proved that if you set your mind to something, then everything is possible. Let's start our story. Anjali's parent has moved to Junagadh a month ago. Her father Ashish was the commissioner of the city. Her mother Suman, who worked with a bank. Anjali had simply fallen in love with a lush green city. Lush green means which is full of green plants. And commissioner is the head of the city. So Anjali's father Ashish was the head of the city administration, and her mother Suman, she worked in a bank. And Anjali was very excited to see that new place Junagadh, and she liked the place because of the greenery, and she specially enjoyed the lion safari at Sasan Gir Sanctuary, which was just 2 hours drive from the Junagadh. Anjali was eager to join her new school. It was Friday and the school was to reopen on Monday after the vacation. She went to the living room and flopped herself on the settee, her favorite haunt, to read storybooks. So Anjali was very excited to join the new school, but it was a Friday and the school was to reopen after the vacations on Monday. So what she did is she went to the living room and flopped. Flop means she sat there heavily and suddenly on the settee. Settee, as you can see, this is a settee. Settee is a long seat with a back and arms. And this settee was her favorite haunt. That means a favorite place to read her storybooks. Late in the afternoon, she heard someone enter her house. Mother informed her that it was Raghuram. He was the gardener who lived in the outhouse located in the mango orchard behind their home. He had bought some fresh mangoes. And when it was late afternoon, she heard that someone entered their house, and the mother of Anjali informed her that it was Raghuram and he was a gardener who lived in an outhouse. Outhouse is a building which is built on or in the grounds of the house. So Raghuram used to live in an outhouse which was located in the mango orchard, and that was behind their home. And from the mango orchard, Raghuram had bought some fresh mangoes for Anjali's family. Anjali loved mangoes and she jumped with joy. Hurrah! She grabbed a mango in each hand and ran off to the garden swing to enjoy the juicy fruit. As she was swinging, she saw a timid face peep from behind the tree. Anjali ko mangoes bahut pasand the aur jaise hi usne mangoes dekhe, वो खुशी से जंप करने लग गई और उसने बोला हुर्रा, और उसने एक एक मैंगो अपने दोनों हाथ में पकड़ा और वो गार्डन में जो झूला लगा हुआ था वहाँ जाके उस फ्रूट को ले गई इंजॉय करने के लिए। और जब वो झूला झूल रही थी, उसने एक टिमिड फेस, टिमिड मीन्स शोइंग लैक ऑफ करेज और नॉट हैविंग अ कॉन्फिडेंस, तो उसने एक टिमिड फेस देखा पीप करते हुए, पीप मतलब झांकते हुए ट्री की बैक साइड से। देन शी कॉल्ड आउट, हु आर यू, अंजलि ने पूछा कि तुम कौन हो। आई एम पिंकी, माई फादर वर्क्स इन द मैंगो ऑर्चर्ड। सो एज अंजलि आस्क्ड हु आर यू, द गर्ल रिप्लाइड माई नेम इज पिंकी और मेरे पापा मैंगो ऑर्चर्ड में काम करते हैं। दैट मीन्स रघुराम वॉज द फादर ऑफ पिंकी। Anjali invited her to play with her on the swing and shared a mango with her. Anjali ने Pinky को अपने साथ आके invite किया कि आओ मेरे साथ खेलो झूले पे, और उसने अपना mango भी share किया Pinky के साथ। Many days went by and both the girls became very good friends. बहुत से दिन बीत गए और दोनों बहुत अच्छी friends बन गई। One day Anjali asked, I have never seen you go to school. Why? एक दिन अंजलि ने पिंकी से पूछा, मैंने तुम्हें कभी स्कूल जाते हुए नहीं देखा, ऐसा क्यों है।
Pinky looked very uncomfortable. She did not answer and simply ran away. इस क्वेश्चन पर पिंकी बहुत अनकम्फर्टेबल मीन्स शी गॉट वरीड शी गॉट नर्वस एंड आफ्टर हियरिंग दैट शी डिडेंट आंसर हर क्वेश्चन एंड शी सिंपली रैन अवे फ्रॉम दैट प्लेस. अंजलि वॉज पजल्ड अंजलि वॉज वेरी कन्फ्यूज वट हैपन्ड. द नेक्स्ट डे टू देयर वॉज नो साइन ऑफ पिंकी एंड नेक्स्ट डे ऑल्सो पिंकी वॉज नॉट देयर टू प्ले विद अंजलि. Anjali missed her friend and decided to go with her mother and meet Pinky at the outhouse. So now Anjali decided that she will go with her mother Suman to the place where Anjali lives and that is the outhouse and she will meet Pinky there. As they were walking to Pinky's house, Anjali saw some men put up a new hoarding across the compound wall. It read each one teach one. और जैसे ही वो जा रहे थे पिंकी के घर पे अंजलि ने देखा कि कुछ लोग एक होर्डिंग लगा रहे हैं जिस पे लिखा हुआ था ईच वन टीच वन. अंजलि रेड इट एंड रिमेंबर्ड और टीचर हैज टॉट अस राइमिंग वर्ड्स टीच एंड ईच इज अ पेयर ऑफ राइमिंग वर्ड बट आई वंडर व्हाट दिस सेंटेंस मीन्स. अंजलि ने जब उसको पढ़ा तो उसको याद आया कि उसकी टीचर ने उसको राइमिंग वर्ड्स जब सिखाए थे तो उन्होंने बताया था टीच और ईच राइमिंग वर्ड्स हैं बट उसको ये नहीं पता कि ईच वन टीच वन सेंटेंस का मतलब क्या है. सुमन स्माइल्ड एट हर डॉटर एंड सेड इट मीन्स एवरी पर्सन कैन हेल्प अनदर पर्सन टू रीड एंड राइट. तो उसकी मम्मा जिनका नाम सुमन है उन्होंने स्माइल करते हुए अपनी बेटी को क्या बोला कि इसका मतलब है कि हर एक इंसान दूसरे इंसान की हेल्प कर सकता है पढ़ने और लिखने में. इट इज़ वेरी नाइस आइडिया एक्सक्लेम्ड अंजलि. अंजलि कहती है तो बहुत अच्छा आइडिया है. येस इंडीड इट इज़ सेड हर मदर. उसकी मम्मी कहती है हाँ कि सच में बहुत अच्छा आइडिया है. सुमन एंड अंजलि रीच द आउट हाउस. दोनों सुमन और अंजलि आउट हाउस पे पहुँचे जहाँ पे पिंकी अपने पापा रघुराम के साथ रहती थी. पिंकी मेट देम एंड शायली सेड आई रैन अवे दैट डे बिकॉज आई थॉट यू वुड मेक फन ऑफ मी. और उसने शर्माते हुए बोला मैं उस दिन वहाँ से इसलिए भाग गई मुझे लगा तुम मेरा मजाक उड़ाओगी. यू सी आई नेवर वेंट टू स्कूल एंड डू नॉट नो हाउ टू रीड एंड राइट. इट इज़ इम्पॉसिबल दैट आई कैन लर्न नाउ. तो उसने बोला कि तुम्हें पता है मैं कभी स्कूल नहीं गई और ना ही मुझे पता है कि कैसे पढ़ते लिखते हैं और अब ये सब सीखना मेरे लिए इम्पॉसिबल है. मतलब ये मैं कर ही नहीं सकती. नथिंग इज़ इम्पॉसिबल पिंकी इनफैक्ट एवरीथिंग इज़ पॉसिबल इफ़ यू सेट योर माइंड टू इट सेड अंजलिज मदर एंड पुट हर आर्म्स अराउंड द चाइल्ड. उसकी अंजलि की मम्मा जिनका नाम सुमन है उन्होंने पिंकी को हग करते हुए बोला कि पिंकी ऐसा कुछ भी नहीं है जो इम्पॉसिबल हो. अगर तुम अपना माइंड सेट कर लो कि तुम्हें ये चीज़ करनी है तो तुम वो सब कर सकती हो जो तुम्हें इम्पॉसिबल भी लगता है दैट ऑल्सो यू कैन अचीव. अंजलि एक्सक्लेम्ड आई हैव एन आइडिया वाई डोंट यू कम होम एवरी आफ्टरनून आफ्टर आई रिटर्न फ्रॉम स्कूल आई विल हेल्प यू लर्न हाउ टू रीड एंड राइट. अंजलि कहती है मेरे पास एक आइडिया है तुम क्यों नहीं मेरे घर आफ्टरनून में आती जब मैं घर आ जाती हूँ स्कूल से वापस और मैं तुम्हें हेल्प करूँगी पढ़ने और लिखने में. अंजलि वॉज ट्रू टू हर वर्ड्स एंड पिंकी नेवर मिस्ड अ डे. अंजलि ने अपना जो वादा था निभाया और पिंकी भी डेली वहाँ पर आती थी और एक भी दिन मिस नहीं किया. ड्यूरिंग द मानसून शॉवर्स बोथ द गर्ल्स स्टेड इनडोर एंड प्रैक्टिस रीडिंग एंड राइटिंग. और जब बारिश होती थी बाहर तो दोनों गर्ल्स क्या करती थी वो इंडोर्स अंदर ही रहती थी और रीडिंग और राइटिंग की प्रैक्टिस करती थी. अंजलि इंट्रोड्यूस पिंकी टू द वर्ल्ड ऑफ स्टोरीज. देयर वर मेनी काइंड्स ऑफ स्टोरीज फेरी टेल्स माइथोलॉजिकल स्टोरीज एसोप्स फेबल्स. एवरी डे अंजलि वुड ब्रिंग न्यू बुक्स फ्रॉम द स्कूल लाइब्रेरी एंड रीड देम टू पिंकी. शी इवन गेव पिंकी ऑल हर ओल्ड स्टोरी बुक्स. सो अंजलि इंट्रोड्यूस पिंकी to the world with different kind of stories and every day Anjali would bring new books from the school library and she used to read them to Pinky and she even gave her old story books to Pinky so that she can read on her own. Pinky was unstoppable. She was hardworking and slowly started to read on her own.
So as she was never missing a day and she was doing hard work to read and write, so there came a time when she slowly started to read on her own. One day, Suman told Anjali, "I think now the time has come that Pinky can be admitted to school." Anjali was very excited at the idea. "Do you think she can come to my school?" asked Anjali. Suman inquired, and finally Anjali's school was ready to admit her. अब जब थोड़ा थोड़ा वो पिंकी पढ़ना स्टार्ट कर दिया, तो एक दिन जो अंजलि की मम्मा है सुमन, उन्होंने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि अब पिंकी को स्कूल में एडमिशन मिल सकता है. और अंजलि इस आइडिया पर बहुत एक्साइटेड हो गई और उसने अपनी मम्मा से पूछा कि आपको लगता है कि वो मेरे स्कूल में आ सकती है. तो सुमन इंक्वायर्ड इज़ टू आस्क फॉर द इंफॉर्मेशन कि क्या ऐसा हो सकता है, सुमन ने उसके स्कूल से पूछा. और फाइनली जो अंजलि का स्कूल था वो रेडी हो गया पिंकी को एडमिशन देने के लिए. पिंकी वॉज नर्वस, बट अंजलि हेल्ड हर हैंड एंड फर्मली वॉक्ड हर अप टू द क्लासरूम ऑन द फर्स्ट डे. फर्स्ट डे पर पिंकी बहुत नर्वस थी, बट अंजलि ने पिंकी का हाथ पकड़ा और उसको क्लासरूम तक लेकर गई. देयर वॉज अ स्लाइट हिंट ऑफ अ टीयर इन पिंकीज आइज व्हेन अंजलि फाइनली वेव्ड हर गुड बाय. और उसकी आंखें जो थी पानी से भर रही थी हल्की हल्की पिंकी की, जब वो स्कूल में गई थी फर्स्ट डे, जब क्लासरूम में अंजलि उसको छोड़ के गई और उसने गुड बाय बोला उसको. दैट डे अंजलि वॉज ईगली वेटिंग नियर द स्कूल गेट टू नो हाउ पिंकी हैड फेयर्ड ऑन हर फर्स्ट डे एट स्कूल. तो उस दिन क्या हुआ, अंजलि बहुत ईगरली वेट कर रही थी कि पिंकी कब आए और बताए कि उसने कैसा परफॉर्म किया. फेयर्ड मीन्स परफॉर्म, तो हाउ पिंकी परफॉर्म्ड ऑन अ फर्स्ट डे एट स्कूल. सो अंजलि वॉज ईगरली वेटिंग टू हियर दैट फ्रॉम पिंकी. एंड शी सॉ पिंकी रशिंग आउटसाइड एक्साइटेडली. सो शी सॉ पिंकी वॉज कमिंग टू हर एंड शी वॉज वेरी एक्साइटेड एंड शी वॉज रशिंग आउटसाइड एंड शी वॉज शाउटिंग विद जॉय, आई डिड इट. और उसने खुशी से चिल्लाते हुए क्या बोला कि मैंने कर दिखाया. आई कैन रीड राइट एंड प्ले, मैं पढ़ सकती हूँ, लिख सकती हूँ और खेल सकती हूँ. आई कैन इन्जॉय गोइंग टू स्कूल, और मेरे को इन्जॉय करती हूँ मैं, स्कूल जाना पसंद है मुझे. गेस हु वॉज द हैप्पीएस्ट पर्सन. अगर आप गेस करो इन सब में सबसे ज़्यादा हैप्पीएस्ट पर्सन कौन था, इट वॉज अंजलि. वो अंजलि वॉज द हैप्पीएस्ट पर्सन बिकॉज शी फेल्ट एज इफ शी हैड क्लियर्ड एन एग्जाम. द टू गर्ल्स सैंग इन कोरस एवरीथिंग इज पॉसिबल, और दोनों ने एक साथ क्या गाया, एवरीथिंग इज पॉसिबल. सो इन दिस स्टोरी वी लर्नड अबाउट दैट नथिंग इज इम्पॉसिबल in this world, it's just a mind game. If we set our mind yes, we can achieve something. So with hard work and with setting our mind, everything is going to be possible. We can achieve anything and everything.